Hello friends, you welcome all into Tech Dude. In this video, we learn how to change ringtone of our phone. You can change easily with the help of, so watch it properly and share it with your friends. Or plus Mahila Mitra also. कि अपने फ़ोन का रिंगटोन कैसे चेंज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले आपको सेटिंग के ऐप पे आ जाना है, फिर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन को देखना है, उसका सेशन किधर है। हाँ, तो अब आपको रिंगटोन पे जाके सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पे आपको कुछ प्री इंस्टॉल रिंगटोन्स या तो आप लोकल रिंगटोन्स भी सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास कुछ प्री इंस्टॉल रिंगटोन्स हैं तो मैं इसी में से लगा लेता हूँ एक कोई। तो फर्स्ट वाले को मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं जैसे कि अप्लाइड का भी। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।